एक स्टूडेंट ने मेरे से पूछा, सर अगर प्लेन नीचे उड़ता तो फ्यूल बचता ना? कम हाइट, कम क्लाइंब, साउंड्स लॉजिकल राइट? बट रियलिटी एकदम उल्टी है। जमीन के पास एयर थिक होती है, मतलब ड्रैग ज्यादा। प्लेन जितना ऊपर जाता है, हवा उतनी ही पतली होती रहती है, मतलब ड्रैग कम, और प्लेन इजीली ग्लाइड कर पाता है। और बर्नौली प्रिंसिपल के हिसाब से फास्ट एयर ऊपर से जाके प्रेशर को कम कर देती है, जिससे प्लेन को लिफ्ट मिलती है। इसीलिए पायलट्स हाई ऑल्टीट्यूड पे फ्लाई करना चूज करते हैं। फिजिक्स ने प्लेन्स को लिटरली स्पेस में पहुंचा दिया है। ऐसे ही रियल लाइफ फिजिक्स के माइंड ब्लोइंग एग्जांपल्स के लिए सब्सक्राइब करें।